I'm Dr. Vandana Dhingra from Institute for Excellence in Higher Education, Bhopal, from Commerce Department. Good morning, students. So today I will explain you capital structure, meaning factors determining capital structure, that will be helpful for the subject of financial management for BCom second year students. In this video, I will cover the topic learning outcomes linked to the previous topic, introduction, meaning of capital structure, factors determining capital structure, pattern of capital structure, practical problem of capital structure, summary, link for the further readings and references. Learning outcome that will be after the study, this lesson you will be able to remember the concept of capital structure, what do you mean by capital structure, and understand the owner's capital and external capital, and understand plus points of owner's capital and minus point of external capital, and understand the concept of optimum capital structure and its application and uses. Optimum capital structure means minimization of the cost and maximization of wealth for the equity shareholders, and apply the concept of capital structure with the help of practical problem explained in a near real future life situation. Link to the previous topic, आप लोगों ने business finance में पढ़ा होगा for capital structure 12th में, business study में, B part में, and practical problem of issue of shares and debentures करे होंगे 12th में, numericals and company law, formation of companies में आप लोगों ने पढ़ा होगा authorized share capital क्या होता है, issued share capital क्या होता है, and subscribed and paid up share capital क्या होता है, एंड टैक्सेशन ऑफ कंपनी कैसे लगती है, टैक्सेशन ऑफ कंपनी की इनकम पे किस तरीके से टैक्स लगता है, एंड रेशियो एनालिसिस पढ़ा होगा, थ्रू प्रॉफिट किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा, अर्निंग पर शेयर क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होता है. नाउ कैपिटल स्ट्रक्चर मीन्स द प्रपोर्शन ऑफ डेट एंड इक्विटी यूज फॉर द फाइनेंसिंग द ऑपरेशन ऑफ द बिजनेस. कैपिटल इज बींग डिस्ट्रीब्यूटेड इन टू द इक्विटी शेयर, debentures, preference shares, and that is also known as composition of capital, or you can say capital mix. Capital structure is equals to debt upon equity, and the capital structure should be such which increase the value of equity shares or maximization of the wealth of equity shareholders. That means ki is tarike ka capital structure ho ki jahan pe value of equity shareholders ki increase ho, earning per share increase ho. And with the debt, funds, companies, funds and earning increase because debt is a cheaper source finance, but it is very risky also to involve the more debt in a capital structure, because capital structure में अगर आपने ज़्यादा debentures include कर लिया है तो आपको ज़्यादा interest देना पड़ेगा from your profit. Factors determining the capital structure. First factor is that is the cash flow of the position. मीन्स कैश फ्लो आप लोगों ने पढ़ा होगा, कैश फ्लो, कैश इनफ्लो एंड कैश आउटफ्लो. कैश इनफ्लो मीन्स क्या होता है, कैश बिजनेस में आना, कैश आउटफ्लो मीन्स बिजनेस में से कैश जाना. तो कैश फ्लो पोजीशन में ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जो कि प्रिंसिपल एक्टिविटीज होती है उनके थ्रू आपको कितना पैसा आ रहा है, डे टू डे वर्किंग कैपिटल के लिए तो कम नहीं पड़ रहा, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज के थ्रू कितना पैसा आ रहा है, और फाइनेंसिंग कैपिटल के थ्रू कितना पैसा आ रहा है, तो दैट विल बी शोन फॉर द कैश फ्लो पोजिशन. तो ये भी एक फैक्टर डिटरमाइनिंग है फॉर डिसाइडिंग द कैपिटल स्ट्रक्चर. अगर आपकी रेगुलर इनकम है देन यू कैन इशू द मोर डिवेंचर्स इन योर डिवेंचर्स कैपिटल स्ट्रक्चर. देन इंटरेस्ट कवरेज रेशियो. इंटरेस्ट कवरेज रेशियो इंक्लूड्स एबीआईटी अपॉन इंटरेस्ट. अगर ये आपका हायर होगा तो आप ज्यादा डिवेंचर्स इंक्लूड कर सकते हैं फ्रॉम योर कैपिटल स्ट्रक्चर. देन debt service coverage ratio, that is also again the important thing for deciding the factors determining the capital structure. And after that return on investment kya hai, return on investment agar higher hai then you can issue the more debentures. Agar return on investment aapka 14% hai, 15% hai, aur usme se aapko 10% interest dena hai for debenture holders, that is good. Lekin agar aapka return on investment 5% aa raha hai, 6% aa raha hai aur aapko 10% dena pad raha hai, so that is not a good thing. I will explain you later in this video for return on investment. And cost of debt. Cost of debt agar aapka kam pad raha hai then we can issue the more debentures from our capital structure. And tax rate kya hai, agar tax rate higher hai to we can issue more debentures because tax rate mein se humko deduct karna padega interest for debenture holders.
एंड कॉस्ट ऑफ इक्विटी, कॉस्ट ऑफ इक्विटी क्या है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी ज्यादा हायर है तो वी शुड अवॉइड, कॉस्ट ऑफ इक्विटी अगर कम है देन वी कैन कंटिन्यू. अगर हम शेयर्स इश्यू करते हैं, डिबेंचर्स इश्यू करते हैं तो हमें ब्रोकरेज चार्जेस देना पड़ता है, ये सारी चीजें आती है फैक्टर कॉस्ट में. अगर फैक्टर कॉस्ट हायर है तो वी शुड अवॉइड फॉर इशूइंग एक्सेस ऑफ डिबेंचर्स एंड इक्विटी. देन रिस्क कंसिडरेशन, रिस्क कंसिडरेशन डिबेंचर्स में ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू द इक्विटी. एंड फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी इस हिसाब की हो कि इन फ्यूचर हमें अगर रिक्वायरमेंट होगी तब हम डिबेंचर्स इशू कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन. अगर हमने बहुत सारे आउटसाइडर फंड्स ले लिए हैं, डिबेंचर्स ले लिए हैं, लेकिन फ्यूचर में अगर हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है तो हमने ऑलरेडी आउटसाइडर्स का पेमेंट ऑलरेडी दिया हुआ है या देना है तो हम और ज़्यादा फंड्स रेज नहीं कर सकते. तो फ्यूचर के लिए हमें सेव करके रखना चाहिए कि इन फ्यूचर अगर हमारी कोई डिमांड इंक्रीज होगी या हमें कोई फॉरन ऑर्डर मिलेगा देन वी कैन इशू द डिबेंचर्स. कंट्रोलिंग पावर, अगर कंट्रोलिंग पावर, इक्विटी शेयर होल्डर्स चाहते हैं कि उनकी मीटिंग्स में कोई ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट ना करें तो वो डिबेंचर्स इशू कर सकते हैं, बिकॉज डिबेंचर होल्डर्स को कंपनीज की मीटिंग में पार्टिसिपेट करने का राइट नहीं रहता. अगर वो कंट्रोलिंग पावर स्प्रेड कर सकते हैं देन दे कैन इशू द इक्विटीज. एंड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या कहता है, सेबी की गाइडलाइंस क्या कहती हैं, उसके हिसाब से भी डिपेंड करेगा कैपिटल स्ट्रक्चर. एंड स्टॉक मार्केट कंडीशन क्या कह रहा है, अगर बूम पीरियड है तो हम इक्विटीज इशू कर सकते हैं, लेकिन रिसेशन है, डिप्रेशन है तो हम सिर्फ डिबेंचर्स इशू कर सकते हैं. एंड कैपिटल स्ट्रक्चर ऑफ अदर कंपनीज क्या कहता है कि कॉम्पिटिटिव कंपनी किस तरीके का कैपिटल स्ट्रक्चर फॉलो कर रही है, लेकिन ब्लाइंडली उससे आप बिलीव नहीं कर सकते, ट्रस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि हर कंपनी की सिचुएशन एसेट्स से डिपेंड करती है उनके नेचर ऑफ वर्क के ऊपर. तो नेचर ऑफ वर्क दैट इज ऑल्सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल फॉर डिसाइडिंग द कैपिटल स्ट्रक्चर. नाउ पैटर्न ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर, पैटर्न ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर किस तरीके से हमको करना है, पैटर्न ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर ओनली विथ इक्विटी शेयर्स. And the second option is the pattern of capital structure with equities and preference shares. Third option, you can decide pattern with equity shares and debentures. And the fourth combination with equity shares, preference shares and debentures. Now, I will explain you earning before interest and tax. Means profit distribution होने से पहले interest और tax deducted होने से पहले किस तरीके से priorities दी जाती हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स में से इंटरेस्ट ऑफ डिबेंचर होल्डर्स का जो भी इंटरेस्ट पे करना होगा मे बी 10% 5% ये आपके प्रॉफिट में से डिडक्ट होगा. एंड आफ्टर दैट यू विल हैव टू पे टैक्स. टैक्स के बाद में जो प्रॉफिट होगा उसके बाद में प्रायोरिटी दी जाएगी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के डिविडेंड को. एंड आफ्टर दैट जो प्रॉफिट होगा दैट विल बी अवेलेबल फॉर द इक्विटी शेयर होल्डर्स. इसी से डिसाइड होगा अर्निंग पर शेयर कितना उनका इंक्रीज होगा. Now, comparison between the borrowed funds and capital. Borrowed funds, अगर आप outsiders ले रहे हैं तो expense जो भी हो रहा है for raising the loan, debentures are deductible and interest on loan, debentures is fully deductible. But share capital में जब आप shares issue कर रहे हैं equity shares तो expenses जो भी हो रहे हैं for the raising the equities capital में that is not deductible और interest on capital, dividend on shares that are also not deductible. नाउ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से वी शुड ट्राई टू अंडरस्टैंड. अगर हमारे को सिचुएशन दी जाती है कि हमारे पास में टोटल कैपिटल है 50 लैक्स और 50 लैक्स की हमने कैपिटल को डिवाइड करा है 5 लाख शेयर्स में एट द रेट ऑफ 10. यहाँ पे हमने डिवेंचर्स इशू नहीं करा है बट वी हैव टू पे 25% टैक्स. सरचार्ज विल बी नॉट एप्लीकेबल. हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा दैट इज अ 4%. तो इफेक्टिव रेट का 4% दैट विल बी 1. तो इफेक्टिव रेट वी हैव इंक्लूडेड 25+1 दैट इज 26%. Now in this situation earning before interest and tax कितना है हमारा 7 लाख. मतलब कि हमने interest और tax दिए बिना हमारा profit आ रहा है 7 लाख. अब हम इसमें किस तरीके से distribute करेंगे कि यहाँ पे हमको interest for debenture holders नहीं दिया है क्योंकि हमने debentures issue ही नहीं करे हैं. तो 7 लाख में से सबसे पहले deduct होगा 26% tax. That will be होगा 1,82,000. Now, अब अर्निंग आफ्टर टैक्स है हमारी 5,18,000. अब 5,18,000 को हम नंबर ऑफ इक्विटी शेयर होल्डर्स में डिवाइड करेंगे 5 लाख में तो हमारा अर्निंग पर शेयर आएगा 1.036.
सेकेंड सिचुएशन में हमने डिवेंचर्स इशू कर रहे हैं 10 लैक्स के और टोटल कैपिटल है 50 लैक्स, तो 10 लैक्स के डिवेंचर्स हमने इशू कर रहे हैं और 40 लैक्स के हमारे पास में इक्विटी शेयर्स हैं, 4 लैक्स नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स है एट द रेट ऑफ 10। एंड अगेन द सेम सिचुएशन है, इंटरेस्ट ऑन डेब्ट हमको देना है 10% और टैक्स रेट लगेगा दैट इज 26% और अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स 7 लैक्स। नाउ 7 लैक्स में से हमारा सबसे पहले डिडक्ट होगा 10 लैक्स का 10% इंटरेस्ट, दैट विल बी होगा 1 लाख रुपीस। तो 1 लाख डिडक्ट होगा 7 लाख में से, तो प्रॉफिट होगा 6 लाख। अब 6 लाख में से 26% टैक्स डिडक्ट होगा, तो रिमेनिंग प्रॉफिट होगा 4,44,000। अब 4,44,000 को हम नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स में डिवाइड करेंगे 4 लाख, तो हमारा अर्निंग पर शेयर होगा 1.11। थर्ड सिचुएशन में हमने क्या करा है, डिवेंचर्स इंक्रीज कर दिए हैं एज कम्पेयर टू द प्रीवियस। अब हमने डिवेंचर्स इंक्रीज कर दिए हैं 20 लैक्स के एंड टोटल कैपिटल विल बी द सेम, 50 लैक्स हमारी टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड है एंड 30 लैक्स के हमारे इक्विटी शेयर्स हैं, 20 लैक्स के डिवेंचर्स हैं और यहाँ पे टैक्स वही है 26% और इंटरेस्ट और डेब्ट है 10%। अब देखते हैं 7 लैक्स में से हमसे पहले डिडक्ट होगा 10 लैक्स का, 10 लैक्स प्लस 10 लैक्स यानी कि 20 लैक्स का हमारा डिवेंचर्स का इंटरेस्ट डिडक्ट होगा, दैट विल बी होगा 2 लैक्स। तो 7 लैक्स माइनस 2 लैक्स तो प्रॉफिट होगा, अर्निंग बिफोर टैक्स दैट विल बी 5 लैक्स। अब इस पे टैक्स लगेगा 26%, तो टैक्स होगा 1,30,000 एंड आफ्टर डिडक्शन ऑफ टैक्स प्रॉफिट विल बी अवेलेबल फॉर इक्विटी शेयर होल्डर 3,70,000। अब यहाँ पे हमारे जो नंबर ऑफ इक्विटीज हैं दैट विल बी 3 लैक्स होंगे क्योंकि हमने 3 लैक्स के ही इक्विटीज कर रहे हैं, रिमेनिंग हमारे 20 लैक्स के क्या हैं, डिबेंचर्स हैं। नाउ 3,70,000 डिवाइडेड बाई 3 लैक्स, तो अर्निंग पर शेयर विल बी होगा 1.233। अब हम समराइज सिचुएशन देखेंगे तीनों सिचुएशन में। फर्स्ट सिचुएशन में हमने डिवेंचर्स इशू नहीं करे थे तो हमारा अर्निंग पर शेयर था दैट इज 1.036 एंड सेकेंड सिचुएशन में हमने डिवेंचर्स इशू करे थे लेकिन वो 1 लाख के करे थे, 1 लाख डिवेंचर्स का इंटरेस्ट डिडक्ट हुआ था। एंड थर्ड सिचुएशन में हमने करा था 20 लाख के, तो जिसमें डिसाइड हुआ था कि 20 लाख का 10% होगा 2 लाख। तो अब इसमें हम देखेंगे सिचुएशन 3 है, इफ वी कंपेयर द अबव टेबल तो वी कैन सी द सिचुएशन, थर्ड सिचुएशन है इक्विटी शेयर होल्डर गेट मैक्सिमम रिटर्न फॉलोड बाय द सेकंड सिचुएशन एंड लीस्ट अर्निंग उनको हो रही है फॉर द फर्स्ट सिचुएशन। तो दिस इज अ प्रूफ दैट मोर डिवेंचर्स ब्रिंग द मोर इनकम फॉर द ओनर्स इन द कैपिटल स्ट्रक्चर, तो वी शुड इंक्लूड मोर डिवेंचर्स इन अवर कैपिटल स्ट्रक्चर। Now, we can understand what did you mean by return on investment. Return on investment that is also plays a very important role for deciding the capital structure. Earning before interest and tax hai hamari, that is 7 lakhs. Or total humne investment kara hai for our capital structure means capital employed kara hai humne 50 lakhs ka. Ab 7 lakhs divided by 50 lakhs into 100 karenge to humara return on investment aa raha hai 14%. Which is more than the rate of interest for the debenture holder ka hum pay kar rahe hain. तो 14% is greater than 10%. अगर वो ही हमारा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट 6% आता, 5% आता या 4% आता और हमको 10% देना पड़ता तो दिस इज नॉट अ गुड थिंग। तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दैट इज ऑल्सो प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल फॉर डिसाइडिंग द कैपिटल स्ट्रक्चर ऑफ एनी कंपनी। नाउ समराइज्ड वे में वी कैन एनालिसिस दैट एडिक्वेसी एंड रेगुलरिटी ऑफ इनकम ग्रेटली डिपेंड डीपली इफेक्ट द कैपिटल स्ट्रक्चर एंड इवेल्यूशन ऑफ डेब्ट कैपेसिटी एंड एस्टिमेशन ऑफ द रिस्क and the average cost that should be also calculated and examined and financial policies like trading on equity hai, capital gearing hai, financial leverage hai, that is also affect the financial structure and capital structure. For reference books mein ya further higher study ke liye include kar sakte hain these are the web link. Now assessment the relationship between the owned funds and borrowed funds of the enterprises is depicted by current ratio ke through, proprietary ratio ke through, debt equity ratio ke through, none of these. So answer will be debt equity ratio ke through we can analyze the owner's funds and borrowed funds. Second assessment, capital structure is affected by nature and form of the business, regularity of income, form of control over business, all of the above, answer will be
all of the above, because capital structure, अगर large scale इस company है तो वहाँ पे large scale में required होगा, nature of the company and form of the business के ऊपर depend करेगा, regularity of income के ऊपर depend करेगा, regular अगर आपका inflow हो रहा है तभी आप outsider का amount pay कर पाएंगे, form of the control of the business के ऊपर भी depend करेगा, all of the above. Answer will be all of the above. Thank you.